इजरायली हमलों से दो चार ईरान पर अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने यह कहते हुए उसके 3 परमाणु ठिकानों पर बम बरसाए कि ईरान आतंक का समर्थन करने वाला दुनिया का नंबर 1 देश है। ईरान पर अमेरिकी हमले की विश्व भर में प्रतिक्रिया के बीच कश्मीर से आई खबर से यह स्पष्ट हुआ कि पहलगाम पर बर्बर आतंकी हमला पाकिस्तान से आए लश्कर के 3 आतंकियों ने किया था। इन 3 आतंकियों को शरण, समर्थन और सहयोग देने वाले पहलगाम के ही 2 कश्मीरियों परवेज अहमद और बशीर अहमद को एनआईए ने गिरफ्तार किया। इन दोनों ने यह माना कि उन्हें पता था कि पाकिस्तान से आए आतंकियों का इरादा क्या था। पूरी दुनिया को पता है कि इन आतंकियों ने पहलगाम में 26 निर्दोष लोगों को उनका मजहब पूछकर बर्बर तरीके से मारा। इस दिल दहला देने वाले आतंकी हमले की सारी दुनिया और यहाँ तक कि पाकिस्तान के साथ खड़े चीन, तुर्की आदि ने भी निंदा की, लेकिन जब भारत ने जवाब में ऑपरेशन सिंदूर के तहत पाकिस्तान के 9 प्रमुख आतंकी अड्डों को ध्वस्त किया तो कई देशों के सुर बदल गए। पाकिस्तानी सेना ने अपने आतंकी अड्डों को नष्ट किए जाने से चिढ़कर भारत पर ड्रोन और मिसाइल दागने की कोशिश की, लेकिन भारत ने उसके कई एयरबेस तबाह करने के साथ उसकी सेना को पंगु बना दिया। यह आश्चर्यजनक है कि चीन और तुर्की तो पाकिस्तान के साथ खुलकर खड़े हुए ही अमेरिका एवं अन्य पश्चिमी राष्ट्र यह कहने से साफ साफ बचे कि भारत ने पाकिस्तान पर जो सैन्य कार्रवाई की वह उचित है और ऐसा करना उसका अधिकार था। कई देश तो भारत को उपदेश देने लगे कि वह सैन्य टकराव टालने की कोशिश करे। जब पाकिस्तानी सेना ने भारतीय सेना की आक्रामकता से बचने के लिए चीन, अमेरिका के साथ भारत से भी संपर्क किया तो भारत ने सैन्य कार्रवाई स्थगित कर दी, लेकिन ट्रंप इसका श्रेय लेने में जुट गए कि उन्होंने कथित संघर्ष विराम कराया और दोनों देशों को परमाणु युद्ध से बचा लिया। यह दावा सही नहीं था और अब तो इसकी पुष्टि हो गई कि अमेरिकी राष्ट्रपति फर्जी दावा कर रहे थे। उनके इस दावे पर भारतीय प्रधानमंत्री ने उन्हें आईना भी दिखाया। इसके बावजूद अपने पहले कार्यकाल में पाकिस्तान से धोखा खाने वाले ट्रंप उसे अपना प्रिय देश बताने लगे और हद तो तब हो गई जब उन्होंने पाकिस्तान के जिहादी सोच वाले सेना प्रमुख आसिम मुनीर को वाशिंगटन बुला लिया। अच्छा हो कि अमेरिका सहित विश्व के प्रमुख राष्ट्रों की आंखें खुलें और वे आतंकवाद पर अपनी निर्लज दोहरी नीति का परित्याग करें। भारत को इस दोहरे आचरण के संदर्भ में अपनी बात जोर शोर से कहनी होगी, विशेषकर पाकिस्तान के नए पुराने हमदर्द चीन और अमेरिका के समक्ष तो और अधिक मजबूती के साथ हैं। बिहार में जीविका परियोजना से जुड़े स्वयं सहायता समूहों को बैंक ऋण पर अब केवल 7% ब्याज
महिलाओं को आर्थिक रूप से आगे बढ़ाने में और अधिक प्रभावी होगा। स्टॉप